Hello everyone, this is Divya. Welcome to my channel Banking Goals. I hope you watched my previous video. We were now going on with a series of videos, that is foreign exchange market. We have completed that series. You can go in the description box and click on the link. There is also a separate playlist for foreign exchange market in my channel. And now we are on a different topic. That is type of risk. This topic will also consist of 3-4 videos where we'll cover all the types of risk. In this video, we have taken a single type of risk, that is exchange risk, and we are going to discuss on that topic, taking an example into consideration. For that, basically, we have to learn what is a risk. The definition of risk. I have taken the two keywords for explaining you what is risk. That is, first is an unplanned event, second is financial consequences. Now, simple, we know that a risk is always related to an unplanned event which can happen in a near future. It is not related to present situation, but it is relative to future date. It is related to any future event. Hum sab jante hai ki event a future event is always unpredicted. Ek koi bhi future jo event hota hai, that is unpredicted. You cannot guess what can happen in near future. So a risk is a part of an unplanned event. It is an unplanned event. Matlab aisa situation jahan pe hume pata nahi hoga ki kal jaake kya hoga. Theek hai? To hamara koi present transaction hai. उसको हमें खतरा है, हमारा कोई प्रेजेंट ट्रांजैक्शन है, उसको हमें खतरा है एक नियर फ्यूचर में. तो रिस्क इज एन अनप्लान्ड इवेंट व्हिच विल रिजल्ट इन द फाइनेंशियल कॉन्सिक्वेंसेस. और ये कॉन्सिक्वेंसेस क्या होगा, उसका रिजल्ट क्या होगा, फाइनेंशियल होगा, पर क्या होगा, दैट विल बी अ लॉस और रिड्यूस्ड अर्निंग्स. मतलब एक ऐसा कोई इवेंट, ऐसी कोई घटना जो नियर फ्यूचर में वो घटना होगी, पर उसका हमको नतीजा भुगतना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ फाइनेंस, इन टर्म्स ऑफ इन मॉनिटरी टर्म्स, बट दैट टू बाय लॉस और रिड्यूस्ड अर्निंग्स. मतलब हमें कल जाके लॉस हो सकता है ऐसी कोई घटना से, उसे हम रिस्क कहते हैं. तो ये रिस्क, देर आर वेरियस टाइप्स ऑफ रिस्क. मतलब किसी भी चीज़ का रिस्क हो सकता है, ऑपरेशनल रिस्क, क्रेडिट रिस्क, मार्केट रिस्क, देन एक्सचेंज रिस्क, जो हमारा आज का टॉपिक है. तो देर आर सेवरल टाइप्स ऑफ रिस्क, पर ये एक्सचेंज रिस्क जो है ये मेनली फॉरेन एक्सचेंज से ही रिलेटेड है. जो हमने पिछले सीरीज में देखा था, देर आर 10 वीडियोज इन दैट सीरीज, तो हमने उसमें पूरा कंप्लीट बेसिक जो है फॉरेन एक्सचेंज मार्केट का वो देखा, और उसी से रिलेटेड ये एक्सचेंज रिस्क है. मतलब जब हम इम्पोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं, तो देर आर ऑलवेज टू कंट्रीज इन्वॉल्व इन केस ऑफ इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट, एज वेल एज इन अ फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन. There are also two countries involved, and similarly two different currencies are involved in the particular transaction. And on the same hand, those two currencies are related to each other. We will always calculate it relative to each other in terms of an exchange rate. Exchange rate देख के हम लोग, हमें दो currencies का हमेशा relative जो rate रहेगा वो हमें पता करना रहेगा. तो that is foreign exchange. तो यही टाइप का, इसी से रिलेटेड हमारा एक्सचेंज रिस्क होता है. तो एक्सचेंज रिस्क एक्चुअली होता क्या है कि जब हम कोई ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट करते हैं, विच इज मेनली अ फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन, तो फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं, तो जो रेट है एक्सचेंज का, उससे रिलेटेड जो रिस्क है, जो इन नियर फ्यूचर जिससे हमें लॉस हो सकता है, या हमारा जो अर्निंग, हमारा जो इनकम है वो कम हो सकता है, दैट इज कॉल्ड एज एक्सचेंज रिस्क. For example, when a transaction takes place or an import or export transaction takes place, there are always two parties involved. That is, in a contract, there are always two parties involved. One is a importer, second is an exporter. ठीक है, तो two parties are involved in that contract. The price and the delivery date is fixed. Okay, a particular price is fixed. And similarly, the delivery date is fixed. So, तीन terminologies involved होंगे. सबसे पहली चीज, जिस दिन contract हुआ रहेगा, the date of contract. Similarly, the delivery date and the price of the goods or service.
तो ये सारी चीज़ें इन्वॉल्व रहेगी। और रिस्क कब होगी, एक्सचेंज रिस्क कब इन्वॉल्व होगी, जब द करेंसी वैल्यू विल फ्लक्चुएट। कोई भी करेंसी हो, चाहे वह बेस करेंसी हो या डिनोमिनेटेड करेंसी हो। फॉर एग्जाम्पल, वी आर इन इंडिया एंड वी आर इम्पोर्टिंग समथिंग फ्रॉम US, तो जो एक्सचेंज रेट है आज का, दैट विल बी एज ऑन द डेट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। पर जब हम कहीं से कुछ इम्पोर्ट करते हैं, लाइक वी आर इम्पोर्टिंग फ्रॉम US, तो इन न्यूअर फ्यूचर जब वो गुड्स की डिलीवरी हमें मिलेगी, एट दैट टाइम वो डिलीवरी डेट पे अगर वो रेट फ्लक्चुएट होता है, ये पीरियड में, ये ड्यूरेशन में, कॉन्ट्रैक्ट डेट से लेके डिलीवरी डेट तक अगर कोई करेंसी वैल्यू में फ्लक्चुएशन होता है, चाहे वो US डॉलर हो या इंडियन रुपीज हो, तो उसमें जो भी फ्लक्चुएशन होता है, उससे जो फाइनेंशियल कॉन्सिक्वेंसेस है, विच कैन रिजल्ट इन लॉस और रिड्यूस्ड अर्निंग, दैट इज टर्म्ड एज एक्सचेंज रिस्क। देयर कैन बी एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन इन द बेस करेंसी और डिनोमिनेटेड करेंसी, मतलब इंडियन रुपीज में भी एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन हो सकता है, सिमिलरली जो US डॉलर है उसमें भी हो सकता है। तो ये ड्यूरेशन कब से कब का रहता है, फ्रॉम द डेट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट टू द डेट ऑफ डिलीवरी। ये जो पीरियड है, उस पीरियड में अगर जो रेट है उसमें फ्लक्चुएशन होता है, यू कैन से एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन, तो उससे, उसके वजह से जो इनफ्लो ऑफ मनी है, जो कैश फ्लोज है, उसमें चेंजेस आएंगे। हमारा अगर जो कॉन्ट्रैक्ट है, फॉर यू कैन से 100 रुपीज का है, तो अगर वो कॉन्ट्रैक्ट डेट, वो अगर ट्रांजैक्शन का जो प्राइस है, गुड्स का जो प्राइस है, वो कॉन्ट्रैक्ट डेट पे 100 रुपीज है, पर डिलीवरी डेट तक वो चेंज होकर 150 रुपीज हो जाता है, तो देर इज चेंज इन द वैल्यू ऑफ द करेंसी, विच इज ड्यू टू द रेट ऑफ एक्सचेंज, बिकॉज देर आर टू करेंसीज इन्वॉल्व इन द ट्रांजैक्शन। तो अगर वो मार्केट फ्लक्चुएशन के वजह से करेंसी में फ्लक्चुएशन होता है, तो सिमिलरली जो ट्रांजैक्शन की अमाउंट है वो फ्लक्चुएट होगी, वो चेंज होगी, देर विल बी चेंज इन द वैल्यू ऑफ द ट्रांजैक्शन एज वेल। तो सच रिस्क इज कॉल्ड एज एक्सचेंज रिस्क। पॉसिबिलिटी क्या है, जो हमारी इन्वेस्टमेंट वैल्यू है, हम जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, हम जो ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट कर रहे हैं, या हम जिस प्राइस पे गुड्स एंड सर्विसेज खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं, उसमें फ्लक्चुएशन हो जाएगा, दैट में डिक्रीज जो हमारा इन्वेस्टमेंट, इन दिस केस इन्वेस्टमेंट वैल्यू है, अगर हम कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं, पर जो हमारा इन्वेस्टमेंट वैल्यू है कल जाके कम हो जाएगा, ओके, तो जो हमें बेनिफिट मिलने वाला रहेगा वो भी कम हो जाएगा, एंड दैट इज ड्यू टू द चेंजेस इन रिलेटिव वैल्यू ऑफ इन्वॉल्व्ड करेंसी। दो करेंसीज इन्वॉल्व है कोई भी इम्पोर्ट या एक्सपोर्ट में, तो वो जो दोनों करेंसीज है उसमें से किसी के भी वैल्यू में फ्लक्चुएशन होता है, क्योंकि वो जो वो ट्रांजैक्शन से रिलेटेड है, वो गुड्स एंड सर्विसेज से रिलेटेड है, तो ऑटोमेटिकली हमारा इन्वेस्टमेंट वैल्यू डिक्रीज हो जाएगा, एंड सिमिलरली हमको नुकसान होगा, ठीक है, दैट इज एक्सचेंज रेट। यहाँ पे हमने एक एग्जांपल लिया है टू बेटर अंडरस्टैंड द एक्सचेंज रिस्क। द एग्जाम्पल इज ऑफ ABC कंपनी, दिस इज अ US कंपनी, दिस इज अ अमेरिकन कंपनी, एंड इट इज इम्पोर्टिंग एनर्जी ड्रिंक फ्रॉम XYZ कंपनी, विच इज़ अ फ्रेंच कंपनी। ABC कंपनी है, वो कहाँ की है, अमेरिका की है, इट इज़ इम्पोर्टिंग एनर्जी ड्रिंक फ्रॉम फ्रेंच कंपनी, दैट इज XYZ कंपनी। तो ABC कंपनी का करेंसी कौन सा है, उसके कंट्री का करेंसी कौन सा है जहाँ पे वो कंपनी है, US डॉलर। वेयर एज XYZ कंपनी का करेंसी कौन सा है, यूरोज। तो ये दोनों की करेंसीज अलग है, ये दोनों की कंट्रीज अलग है, इम्पोर्ट कौन कर रहा है, ABC कंपनी, एंड XYZ कंपनी इज एक्सपोर्टिंग, ठीक है। डेट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या है, 10th January, 10th January को कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, एंड एट दैट टाइम द रेट ऑफ एक्सचेंज इज $1 इज 1 यूरो, सेम है दोनों का रेट, ठीक है, $1 में 1 यूरो, इट इज इक्वल। डिलीवरी डेट क्या है, 30th January, डिलीवरी डेट डिफरेंट रहेगी डेट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से, क्योंकि इम्पोर्ट कर रहे हैं, इट विल टेक टाइम फॉर द XYZ कंपनी टू प्रोवाइड द गुड्स टू ABC कंपनी। कितने केसेस का डीलिंग है, 50 केसेस का, 50 केसेस ABC कंपनी एनर्जी ड्रिंक XYZ कंपनी से इम्पोर्ट कर रही है एट द टाइम ऑफ कॉन्ट्रैक्ट,
at the date of contract, at the time of contract, the exchange rate is same. But till the time, तो इसका total कितना होगा? कितने contract का price क्या हो जाएगा? 500 euros or $500 you can say. तो 500 euros contract का price हो जाएगा. At the time of delivery date on 30th January, the exchange rate has changed. It has become $1 equal to 1.1 euro. जो exchange rate है वो change हो गया. जो euro, जो French company है, जो sell कर रही है, जो goods को sell कर रही है, उसका rate बढ़ गया. Whereas there is a depreciation in the value of US dollar. तो क्या होगा? जो selling price हो जाएगा, जो selling price हो जाएगा, वो change हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा, because selling rate जो है, वो currency का, currency में fluctuation, currency में appreciation होने के वजह से, उसका rate बढ़ गया, तो selling price automatically बढ़ जाएगी, तो हमने 50 cases $1 के हिसाब से निकाले थे, तो 5000 euros, $5000 उसका rate हो रहा था, but due to the appreciation in the value of euro, the French currency, the rate, the total amount will be now 5,500 euros. So there is change in the value of the transaction, value of the good. So abhi selling price kya ho jayega? 5,500 euro. So jo agreed upon price hai, 5,000 euros, that has been changed into 5,500 euros. So there is, due to the fluctuation of the currency rate, there has been a change in the value of the currency, value of the transaction. So this is the exchange risk. So aisi risk ki kal jaake wo amount, jo transaction ka hamara amount hai, price hai, jo selling value hai, wo change ho sakti hai, uska jo khatra hai, that risk is termed as exchange risk. I hope you got what is exchange risk. In the next video, we are going to bring the next type of risk, and we will take one example, and in the same manner as we have discussed the exchange risk, we'll discuss the next type of risk. Till then, thank you so much for watching the video. I hope you like the video. Do like my video, subscribe my channel, press the bell icon for regular notification, and do share it with your friends and family. Thank you so much.